हेलो दोस्त, आज एक नए दिन और नई सुबह के साथ ये वीडियो शुरू करते हैं, जिसमें मैं लेकर आया हूँ ओप्पो का है ये A53। इसमें हम फ़ोल्डर लगाएंगे और ये फ़ोल्डर है पेस्टिंग वारंटी वाला। तो आप वीडियो में बने रहें, इस तरीके से फ़ोल्डर लगाएं। जब भी फ़ोल्डर लगाना है तो देखें कैसे लगाते हैं फ़ोल्डर। स्टिकर निकाल लेते हैं यहाँ से, निकाल लिया। फिर इसके लिए ये पट्टी निकालना अच्छी बात है, क्या जैसे स्टिक चिपक जाएगी ना, बन जाती है। फिटिंग भी अच्छी है, तो वो लूज रहेगी तो पैकिंग भी कर जाती है। फ़ोल्डर काम के लिए अप्लाई कर देते हैं, अप्लाई कर देता हूँ। क्या है कि इसको डालेंगे इसके अंदर। इस तरीके में आप वो लगाएंगे, अच्छे से लगेगा, बैठ जाएगा। पूरा तरीके कपड़े से साफ कर देंगे, साफ बनाएंगे। लाइट की टेंशन नहीं लगाइए आपको। ऊपर हम कपड़े भी लगा देते हैं। बड़ी लेवल होती है चलना है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और देखें। आप हमारे से बने रहें।